নেপালকে 21 রানে পরাজিত করে সুপার এইট রাউন্ডে পৌঁছে গেল বাংলাদেশ ক্রিকেট দল টুর্নামেন্ট শুরু হবার আগে অনেকেই আশঙ্কা করেছিলেন যে এই গ্রুপ ডি থেকে বাংলাদেশের পরবর্তী রাউন্ডে যাওয়া খুবই মুশকিল দক্ষিণ আফ্রিকার কথা তো বাদই দিন বাংলাদেশের গ্রুপে কিন্তু শ্রীলঙ্কা এবং নেদারল্যান্ডসও রয়েছে অনেকেই বলছিলেন যে বাংলাদেশ আদৌ নেদারল্যান্ডসকে হারাতে পারবে মুশকিল लग रहा था यह वर्ल्ड कप बांग्लादेश कैसे जाएगा सुपर एट में ये तो यूएसए से सीरीज हार गया है असलाज मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान एक्शन विद एहसान मैं उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे एंजॉय करते होंगे मजे में होंगे और फिट फाट होंगे आपको बताएं कि वेस्ट बंगाल मीडिया के स्पोर्ट्स के जो जर्नलिस्ट हैं चोपड़ा स्पीक्स वो जनाब बात कर रहे हैं बांग्लादेश की जीत को लेकर के वो कह रहे हैं कि यूएसए से बांग्लादेश की जो सीरीज़ थी वो हारने के बाद जो बंग्लादेशी फैंस थे बांग्लादेशी थे वो ये उन्होंने ये निकाल दिया था अपने माइंड से कि हम सुपर एट के लिए क्वालीफाई करेंगे वो तो कह रहे थे कि मुश्किल है कि हम श्रीलंका को भी हरा पाएँ नदरलैंड को भी हरा पाएँ हम उनसे भी नहीं जीत सकेंगे क्योंकि हम यूएसए से हार गए हैं और उस अमेरिका की टीम से हारे जो फर्स्ट टाइम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आई है तो इसलिए उनके जो हौसले थे वो गिर चुके थे पस्त हो चुके थे और इसलिए उन्होंने कहा कि बहुत मुश्किल है कि हम क्वालिफाई करें सुपर एट के लिए यानी जो अमेरिका से सीरीज हारे फिर वो बात कर रहे हैं कि जैसे ही बांग्लादेश ने सुपर एट में जाने से पहले ग्रुप मैच यानी डी ग्रुप में अपनी परफॉर्मेंस दिखाई पहला मैच फिर साउथ अफ्रीका वाला मैच यानी श्रीलंका को हराया और उसके बाद हिम्मत बढ़ी फिर साउथ अफ्रीका वाला मैच भी जीता हुआ मैच वो हार गए हेरा फेरी कुछ हुई अंपायर्स की लेकिन वो भी जीत गए थे नदरलैंड को बांग्लादेश ने हराया फिर यदि दे आप देखें कि नेपाल को हराया फिर वो कह रहे हैं कि अब उम्मीद बनी है बांग्लादेश सुपर एट में भी कुछ मैचेस जीतेगी यानी कुछ से मुराद वो अगर तीन जीत जाती है फिर तो उसका सेमीफाइनल खेलना बनता है अच्छी रपडेट से अगर जीत जाती है तो वो जीत सकती है और फिर वो कह रहे हैं कि देखें जो इसमें तंजीम हसन साकिब और मुस्तफीजुर रहमान का बहुत ही अहम रोल है मुस्तफीजुर रहमान वो कह रहे थे कि इनको श्रीलंका के खिलाफ जो सीरीज थी उसमें इनको ड्रॉप कर दिया गया था क्योंकि इनकी अच्छी कारकर्दगी नहीं थी फिर मुस्तफीजुरहमान आई पी एल खेलने के लिए चले गए और आई पी एल में सी एस के के तरफ से चेन्नई सुपर किंग की तरफ से बड़ी अच्छी प्रदर्शन का मुजाहरा किया बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई मैन ऑफ द मैच रहे और वहां पर अच्छी कारकरी इनकी फॉर्म जो थी मुस्तफीजुररहमान की वो वापस आई और फिर ये वर्ल्ड कप के लिए चले गए अब देखें वर्ल्ड कप में भी बांग्लादेशी सुपर स्टार ने क्या कमाल की बॉलिंग की है और अब तक इसने छ ओवर फेंके हैं और जिसमें से मुस्तफिजुर रहमान ने सिर्फ और सिर्फ आठ रन दिए और कोई बाउंड्री नहीं खाई यानी कैसे आप इसको देख रहे हैं यानी रहमान ने क्या कमाल की बॉलिंग की है डेथ ओवर में मैं डेथ ओवर की बात कर रहा हूं डेथ ओवर का ये एक्सपर्ट है किंग है स्पेशलिस्ट है और इसने साबित कर दिया है तो जिसे है तो इसी के ऊपर वीडियो मजीद वो चोपड़ा साहब इसके ऊपर क्या कह रहे हैं ये वेस्ट बंगाल के स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं वो आइए वीडियो उनकी देखते हैं फिर उसके ऊपर हम बात करेंगे वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें वीडियो को लाइक लाइक बार बार मैं कह रहा हूं ज्यादा से ज्यादा किया करें

অনেকেই বলছিলেন যে বাংলাদেশ আদৌ ইউএস এর সঙ্গে সিরিজে হার ব্যর্থতা। এর কাছে অনেকেরই ছিল যে বাংলাদেশকে হয়তো গ্রুপ পর্ব থেকেই বাদ হতে হবে কিন্তু যে সমস্ত সমর্থকরা আশাবাদী ছিলেন তাদের আশা পূর্ণ করে বাংলাদেশ প্রথমবারের মতো টি টোয়েন্টি বিশ্বকাপের মঞ্চে তিন তিনটে ম্যাচ জিতলো এবং পৌঁছে গেল সুপার এইট রাউন্ডে এবার সুপার এইট রাউন্ডে তাদেরকে খেলতে হবে ভারত অস্ট্রেলিয়া এবং আফগানিস্তানের সঙ্গে এই যে মুহূর্তে আমি ভিডিওটা বানাচ্ছি এখনও কিন্তু শ্রীলঙ্কা বনাম নেদারল্যান্ডস ম্যাচটা চলছে কিন্তু সেই ম্যাচের দিকে বাংলাদেশকে তাকিয়ে থাকতে হলো না বাংলাদেশ নিজেদের দমেই নেপালকে হারিয়ে ছ পয়েন্ট পেয়ে পৌঁছে গেল পরবর্তী রাউন্ডে নেপালের বিপক্ষে শুরুতে বাংলাদেশের ব্যাটিং যেভাবে ধসে গেছিল মনে হচ্ছিল হয়তো তাদের বর্তমানে রাইভাল দল শ্রীলঙ্কার দিকে বাংলাদেশকে তাকিয়ে থাকতে হবে হয়তো তারা চাইবে শ্রীলঙ্কার একটা দারুণ জয় কিন্তু সে সমস্ত দরকার পড়লো না কারণ বাংলাদেশের বোলিং ইউনিট বিশেষ করে তানজিম হাসান সাকিব এবং মুস্তাফিজুর রহমান এই দুজন যেভাবে বোলিং করেছে বাংলাদেশের পক্ষে কিন্তু কাজটা খুবই সহজ হয়ে গেছে এবং আরো একবার বাংলাদেশের এই টি বিশ্বকাপের যে তুরুপের তাস বোলিং ইউনিট সেই বোলিং ইউনিটি কিন্তু বাংলাদেশকে বাঁচিয়ে দিল বলা যেতে পারে তো আজকের এই ভিডিওতে নেপাল ম্যাচে বাংলাদেশের প্রদর্শন কেমন হয়েছে সে সম্পর্কে অল্প আলোচনা করব কিন্তু মেন যেটা সেটা হলো সামগ্রিক পারফরমেন্স কেমন হল বাংলাদেশের এই চারটে ম্যাচে এবং সুপার এইট রাউন্ডে কোন কোন প্লেয়ারকে কিন্তু আরও ভালো ফর্মে ফিরতে হবে বা কোন কোন প্লেয়ার সুপার এইট রাউন্ডেও ঠিক একইভাবে কাঁপিয়ে দেবেন সে সম্পর্কেই কথা বলব তো প্রথমে এই নেপাল ম্যাচটা সম্পর্কে বলি দেখুন নেপাল ম্যাচে বাংলাদেশের ব্যাটিং শুরুর দিকে যেভাবে ধসে পড়লো সেটা কিন্তু অবশ্যই একটা চিন্তার ব্যাপার এবং বাংলাদেশের ওপেনিং জুটি কারা হবেন পরের ম্যাচে বা বিশেষ করে সুপার এইটে তিনটে ম্যাচে তো ইম্পর্টেন্ট ওপেনিং জুটি একটা সেট ওপেনিং জুটি দরকার সেটা কারা হবেন সেই চিন্তাগুলো কিন্তু এখন থেকেই করতে হবে যাই হোক তো যদি বাংলাদেশের ব্যাটিং সম্পর্কে বলি তানজিদ তো ভালো ফর্মে ছিলেন আজকে হুটপার একটা শর্ট খেল আউট হলেন এবং এই জিনিসটা কিন্তু বাংলাদেশের মধ্যে দেখা যাচ্ছে হুটপার শর্ট খেলছে তারা এবং অধৈর্য হয়ে আউট হচ্ছেন এটাই কিন্তু সবচেয়ে মানে সবচেয়ে চাপের ব্যাপার বাংলাদেশের জন্য তাও হৃদয় তিনি ভালো ফর্মে রয়েছেন কিন্তু তিনিও এমন একটা শর্ট মারলেন এই জিনিসগুলো কিন্তু একেবারেই দরকার নেই মাহমুদুল্লাহ যে রান আউটটা হলেন সেটারও প্রয়োজন ছিল না সুতরাং এই সিলি মিস্টেকগুলো যেগুলো করার দরকারই নেই যেগুলো কেউ করেও না কিন্তু হঠাৎ করেই খেয়ালের বসে এমন কিছু হয়ে যায় সুতরাং এই জিনিসগুলো থেকে কিন্তু বাংলাদেশকে দূরে সরতে হবে সুতরাং ব্যাটিং আজকের ব্যাটিং নিয়ে কিছু বলার নেই একশো রানে তারা অল আউট হয়েছে তবুও আমি শেষ দিকে তাস্কিন যেভাবে ব্যাটিং করেছে তার কৃতিত্ব দেব বাংলাদেশের ব্যাটিং অর্ডার সিলেকশনটা একটু ভুল হচ্ছে আমার অন্তত মনে হয়েছে কারণ সাউথ আফ্রিকার সঙ্গে যে ম্যাচটা বাংলাদেশ খেলেছিল আমি দেখলাম তানজিমের আগে নামার হলো তাসকিনকে আজকে আবার আমি দেখলাম যে রিসাদের আগে নামার হলো তানজিমকে সুতরাং বাংলাদেশ অ্যাকচুয়ালি বুঝতে পারছে না যে যারা টেলেন্ডার যারা ওই শেষ দিকে পিন ছিটারের কাজ করতে পারেন তাদেরকে ঠিক কোন জায়গাতে নামাবো সুতরাং দেখুন আপনার কাছে ব্যাটার রয়েছে এবং তার সাথে কিছু বোলিং অলরাউন্ডারও রয়েছে বাট বোলিং অলরাউন্ডার কেন তারা তারা ব্যাটিংটা করতে পারে এবার তাদেরকে ঠিক জায়গায় ব্যাটিং না করলে তো মুশকিল তাই না সুতরাং আমার মতে ঋষাদকে অন্তত স্পিনারদের সামনে একটু আপনি এই ভিডিও দেখি হ্যাঁ আর ক্যাসে ও বতা রে বাংলাদেশ গ্রুপ আপনার গ্রুপ থা গ্রুপ অফ ডেথ কে থে ও গ্রুপ लीड करते हुए उसने सुपर एट के लिए क्वालिफाई करना था यानी लीडर बन के जाना था ग्रुप डी से अगर साउथ अफ्रीका वाले मैच में अंपायर की तरफ से कुछ हेर फेर ना की जाती अगर अंपायर उसमें अपने रॉन्ग डिसीजन ना देते एक नहीं भाई उसमें दो वाइट भी दी गलत और फिर उसमें आपने देखा कि तोहिद रुदाए का गलत आउट दिया मोहम्मदल्ला के लेग बाय का चार रन दे दी नहीं मिला बांग्लादेश को और उसके ऊपर अंपायर ने जान बूझ कर उंगली खड़ी कर दी और उस दिन ऐसा लग रहा था कि आज पोटीज यानी साउथ अफ्रीका को जितवाने के लिए अंपायर भरपूर कोशिश कर रहे हैं लेकिन किस्मत की जो देवी कहना तो नहीं चाहिए लेकिन फिर मेहरबान भी हो गई अंपायर की तरफ से आज व्यूवर्स आज जो ये इंडियन मीडिया और फिर वेस्ट बंगाल मीडिया ये तारीफें कर रहा है सिर्फ और सिर्फ बांग्लादेश की अच्छी परफॉर्मेंस की वजह से एक टीम और एक यूनिट की तरह उभर कर सामने आई है जिस तरह से वो परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं अब जो सियासी जो एक पंडित होते हैं ना इसी तरह क्रिकेट के भी पंडित होते हैं और वो जो माहरीन होते हैं जो एक्सपर्ट हैं वो कह रहे हैं कि बांग्लादेश सुपर एट में इंडिया को ऑस्ट्रेलिया को अफगानिस्तान को हराने की भरपूर सलाहियत रखती है आपका विवर इसके बारे में क्या कहना है बताइएगा कमेंट सेक्शन में मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज